हेलो गाइस, आप सब कैसे हो। आई होप आप सब अच्छे होंगे। ये है फ्रिज है 500 डी फ्रिज है 500 लीटर का। तो आज हम इसमें चेक करेंगे इसमें क्या दिक्कत है। कस्टमर का कहना है फ्रिज चल रहा है, कूलिंग नहीं कर रहा है। तो आज हम चेक करेंगे कि फ्रिज में क्या दिक्कत आ रही है। फ्रिज चल रहा है बट क्या है, पानी छोड़ रहा है। तो पानी छोड़ने के कई रीज़न होते हैं, या तो फ्रिज में लीकेज हो जब हो, या फ्रिज कंप्रेसर ओवर हीट होकर बंद हो रहा हो, इसलिए फ्रिज पानी छोड़ता है। दूसरा कैपिलरी चौक होती है जब पानी छोड़ता है। और तीसरा फ्रिज जब कंडेंसर क्लीन ना हो तब ये दिक्कत आती है। तो आज हम वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखाएंगे कि फ्रिज में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है देखना और क्या चीज़ें चेंज करना ज़रूरी है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है। और ख़ासकर इस वीडियो में सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा, तो आप सब वीडियो में बने रहें। आइए वीडियो को आगे तक देखिए। So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.